क्या आप जानते हैं कि आपकी मेहनत के बाद भी सफलता क्यों रुक जाती है? क्या आपके घर में अकारण कलह रहती है या रात को सोते समय एक अनजाना डर आपका पीछा करता है? अध्यात्म की भाषा में इसे साधना दोष या ग्रह बाधा कहते हैं, लेकिन तंत्र शास्त्र में एक ऐसा गुप्त अस्त्र है जिसे सिद्ध करने के बाद स्वयं काल भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। आज के इस वीडियो में हम गहराई से समझेंगे श्री बटुक भैरव अपराध क्षमापन स्तोत्रम के आध्यात्मिक रहस्य को। हम जानेंगे कि कैसे यह स्तोत्र एक साधना डायरी की तरह है जो हमें अहंकार से मुक्त कर ईश्वर के वात्सल्य भाव से जोड़ता है। ये सिर्फ एक प्रार्थना नहीं, बल्कि एक स्पिरिचुअल रीसेट बटन है। अगले कुछ मिनटों में आप जानेंगे कि कैसे मात्र 41 दिनों की ये साधना आपके रुके हुए धन को वापस ला सकती है, आपके शत्रुओं को शांत कर सकती है और आपके चारों ओर एक ऐसा सुरक्षा कवच बना सकती है जिसे कोई नकारात्मक शक्ति भेद नहीं पाएगी। तो चलिए पूर्ण श्रद्धा के साथ इस दिव्य स्तोत्र का पाठ शुरू करते हैं। श्री बटुक भैरवापराध क्षमापन स्तोत्रम। स्तोत्रम ओम गुरो सेवां त्यक्त्वा गुरुवचन शक्तोपि न भवे भवत् पूजा ध्यानाज्ज पहवनयागाद् विरहितः त्वदर्चा निर्माणे क्वचिदपि न यत्नं वकृतवान् जगज्जालग्रसतो झटिति कुरु हार्दं मयि विभो प्रभो दुर्गा सुनो तव शरणतां सोद्धिक्तवान् कृपालो दुःखार्तः कंपि भवदन्यं प्रकटये सुहृत् संपत्तेहं सरल विरलः साधकजन स्वदन्यः कस्त्राता भवदहन दाहं शमयति वदान्यो मान्यस्त्वं विविध जनपालो भवसि वै दयालुर्दीनार्तान् भवजलधिपारं गमयसि अतस्त्वत्तो याचे नति नियमतो किंचन धनः सदा भूयात् भावः पदनलिनयोस्ते तिमिरः अजापूर्वो विप्रो मिल्पदपरो योति पतितो महामूर्खो दुष्टो वृजननिरतः पामरनृपः असत्पाणासक्तो यवनयुवती व्रातरमणः प्रभावात्त्वन्नाम्नः परं पदवीं सोऽप्यधिगतः दयां दीर्घां दीने बटुक् कुरु विश्वम्भरमयी न चान्यः सन्त्राता परमशिव मां पालय विभो महाश्चर्यं प्राप्तस्तव सरल दृष्ट्या विरहितः कृपापूर्णैर्नेत्रैः कजदलनिमयैर्माखचयतात् सहस्य किं हंसो नहि तपति दीनं जनचयं घणान्ते किं चन्द्रो समकर्णिपातो भुवितले कृपादृष्टेस्तेऽहं भयहर विभो किं विरहितो जले वा हर्म्ये वा घनरसमुयातो न विषमः त्रिमूर्तिस्त्वं गीतो हरिहर विधातात्मक गुणो निराकारः शुद्धः परतरपरः सोऽप्यविषयः दयारूपं शान्तं मुनिगणनुतं भक्तदयितं कदा पश्यामि त्वां कुटिलकच्चशोभित्रिनयनं तपोयोगं सांख्यं यमनीयमच्चेतः प्रयोजनं न कौलार्चाचक्रं हरिहर विधीनां प्रियतमम् न जानेते भक्तिं परं मुनिमार्गं मधुविधिं तथाप्येषा वाणी परिरटति नित्यं तव यशः न मे कांक्षा धर्मे न वसुनिश्चये राज्यनिवहे न मे स्त्रीणां भोगे सखिसुतकुटुम्बेषु न च मे यदा यद्यद्भाव्यं भवतु भगवन् पूर्वसुकृतान् ममैतत्तु प्रार्थ्यं तव विमल भक्तिः प्रभवतात् क्यांस्ते स्मद्भारः पतितपतितां स्तारयसि भो मदन्यः कः पापी यज्न विमुखः पाठरहितः दृढ़ो मे विश्वासस्तव नियतिरुद्धार विषया सदा स्याद् विश्रम्भः क्वचिदपि मृषामा च भवतात् भवद्भावाद्भिन्नो व्यसननिरतः को मदपरो मदान्धः पापात्मा बटुक शिव ते नामरहितः उदारात्मन् बन्धो नहि तव कतुल्यः कलुषः पुनः संचिन्त्यैवं कुरु हृदि यथा चेच्छसि तथा जपान्ते स्नानान्ते ह्युषसि च निशीथे पठति यो महासौख्यं देवो वितरति नु तस्मै प्रमुदितः अहोरात्रं पार्श्वे परिवसति भक्तानुगमनो वयोन्ते संहृष्टः परिणयति भक्तान् स्वभुवनम् अथ श्री सिद्धयोगीश्वर श्री घणैया लाल शिष्येणा त्मारामेण विरचितं बटुक भैरव प्रार्थना पराध क्षमापन स्तोत्रम संपूर्णम। अभी आपने सुना वह अद्भुत स्तोत्र जो न केवल हमारे पापों का क्षमण करता है, बल्कि हमें भगवान भैरव की साक्षात उपस्थिति का अनुभव कराता है। इस स्तोत्र की महिमा अपरंपार है। फलश्रुति कहती है कि जो साधक निष्कपट भाव से यह पाठ करता है, भगवान बटुक भैरव स्वयं दिन रात एक पहरेदार की तरह उसकी रक्षा करते हैं और अंत में उसे अपने परम धाम में स्थान देते हैं। साधना की एक विशेष टिप: यदि आप इसका पूर्ण लाभ चाहते हैं तो शास्त्रों के अनुसार इस पाठ को किसी भी रविवार, संडे या मंगलवार, ट्यूसडे से शुरू करें। इसे लगातार 41 दिनों तक सुने या पाठ करें। ये 41 दिन आपकी ऊर्जा को बदल देंगे और आपके जीवन से भय और अपराध बोध को हमेशा के लिए मिटा देंगे।
41 दिन पूरे होने पर भैरव बाबा के प्रतीक स्वरूप किसी काले कुत्ते को भोजन जरूर कराएं। उम्मीद है कि यह विशेष प्रस्तुति आपकी साधना यात्रा में सहायक सिद्ध होगी। अगर आपके मन में इस स्तोत्र या बटुक भैरव की साधना से जुड़ा कोई भी प्रश्न है तो कमेंट्स में जरूर पूछें। कमेंट में लिखें, श्री बटुक भैरव की जय हो। वीडियो को लाइक करें और उन मित्रों के साथ शेयर करें जो साधना मार्ग पर हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए आध्यात्मिक तथ्य के साथ।